नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल ड्रीमर ट्यूटोरियल में। दोस्तों आज ये केमी की एक मशीन आई है और इसमें ये आवाज़ का प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, बहुत आवाज़ कर रही है और इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं होता जैसे इलेक्ट्रिक मशीन में होता है। तो इस मशीन में आवाज़ कैसे कम करते हैं मैं आज आपको बताऊँगा। और जो कोई भाई मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। दोस्तों जब भी ये मशीन में आवाज़ आती है तो इसका मैं आपको एक रीज़न बताऊँगा कि ऐसा क्यों होता है। इसमें एक टेप होती है, अगर उसमें उसका चेप ख़त्म हो जाता है तो कभी लूज़ हो जाता है। अब ऐसा कभी प्रॉब्लम आए किसी भाई के पास तो वो क्या करना चाहिए उसने मैं बताऊंगा आपको कि अगर टेप नहीं है तो जिस तरह इसको खोल ले और खोलने के बाद में देखिए दोस्तों, ये जो मोटर होती है टेप होता है ये वाला। अब इसका चेप ख़त्म हो सका तो ये मशीन है ना अप डाउन करेगी, तो इस वजह से इसमें आवाज़ बार बार आएगी। तो इसका एक ही सिंपल सा तरीका मैं आज आपको बताऊंगा। आप एक पेपर लीजिए और उस पेपर को यहाँ लगाइए, तो जिससे क्या होगा कि इसको पैकिंग मिल जाएगी पूरी तरह और इसमें आवाज़ पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ। और जो कोई भाई मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। जैसे कि दोस्तों मैं बताता हूँ कि मैं हर प्रॉब्लम पर वीडियो बनाता हूँ। उसका कारण ही है कि मैं जो भी मशीन आती है आपके सामने रिपेयर करता हूँ मैं। देखिए दोस्तों, आवाज़ पूरी तरह गायब हो चुकी है। इसका ध्यान रखिए बस। ये पैकिंग होती है, ये मोटर को अप डाउन करती है इस तरह। ये नहीं होना चाहिए इसलिए इसमें मैंने पैकिंग लगा दी अंदर। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहेगी।